Hello guys, welcome back to my channel. So I am back here again with another video and topic of my video today is a very important topic जो आजकल बहुत सारे लोगों के साथ हो रहा है, स्कैम. Yes, I am going to talk about that. Basically दूसरों की बात तो मैं नहीं कर सकती, बट मेरे खुद के ही कुछ फ्रेंड्स ने मुझे मैसेजेस करे ये पूछने के लिए कि क्या ग्राउंड स्टाफ का इंटरव्यू हो रहा है और हो रहा है तो उसमें क्या करना है. बिकॉज उन्हें कोई ईमेल, कॉल या मैसेज आया जिसमें ये लिखा हुआ था कि आप सिलेक्ट हो गए हैं ग्राउंड स्टाफ की पोजीशन के लिए सो एंड सो कंपनी में एंड सो एरिया में. सो उन्हें लगा कि ये जो कंपनी है वो एक्चुअली हमें मैसेज कर रही है या ईमेल कर रही है और शायद सच में हमारा सिलेक्शन हो गया है क्योंकि हमने कहीं किसी वेबसाइट या किसी जगह पे अपना रेज्यूमे पोस्ट किया था. सो गाइज, लेट मी क्लैरिफाई योर डाउट इन 3 or 4 सेंटेंसेस. फर्स्ट थिंग इज कि एयरलाइंस कभी खुद से आगे बढ़ के कॉल नहीं करती. सेकेंड थिंग इज कि एयरलाइंस कभी भी इंटरव्यू के लिए पैसे नहीं लेती. थर्ड थिंग इज कि अगर आपको कोई कॉल आता है, कोई ईमेल आता है, कोई मैसेज आता है तो प्लीज़ चेक द ऑथेंटिसिटी. आप आपकी जितनी भी एयरलाइंस है उन सबकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं कि क्या एयरलाइन कोई भी इंटरव्यू कंडक्ट कर रही है या नहीं कर रही है. सो फर्स्ट थिंग इज कि राइट नाउ इन दिस सिचुएशन नो एयरलाइन इज conducting any interviews. On the other hand, they are firing people. So जब airlines fire कर रही है तो फिर interview क्यों लेगी, right? And second most important thing is that if someone is asking you for money, please say a no. No airline, no company, nobody who is hiring will ask for money. There are 2 possibilities, guys. One, that this email, message or whatever is fake. Second possibility is that email or message is sent by a consultancy. Consultancy जो होती है ये मीडिएटर्स होते हैं, ये बीच में होते हैं, ये बीच में आके अपने आप को रिप्रेजेंट करते हैं उन लोगों के सामने जिनको थोड़ी सी नॉलेज कम होती है और उन्हें ऐसा बोलते हैं कि हम आपका सिलेक्शन करवा देंगे या हम आपको इंटरव्यू के लिए गाइड कर देंगे और हम आपको इंटरव्यू दिलवा देंगे. हमारा फ्रंट डोर, बैक डोर, राइट डोर, लेफ्ट डोर है, हम एयरलाइंस में आपका सिलेक्शन करा देंगे. यू हैव टू पे सो एंड सो अमाउंट. बट गाइज, अगर आपको एयरलाइंस में किसी भी पोजीशन पे सिलेक्ट होना है तो प्लीज़ अंडरस्टैंड दैट कि आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, आपको किसी कंसल्टेंसी की ज़रूरत नहीं है. एयरलाइन अपनी वेबसाइट पे पोस्ट करती है जब भी वो इंटरव्यू कंडक्ट करती है और जैसे ही उनके इंटरव्यूज़ होते हैं उसकी डेट, वेन्यू, टाइम, डे सब कुछ अपनी वेबसाइट पे आ जाता है. एयरलाइंस जो है वो वॉक इन इंटरव्यू कंडक्ट करती हैं. मोस्ट ऑफ द टाइम्स आपको वॉक करके जाना होता है, एज इन यू हैव टू डायरेक्टली गो टू दैट प्लेस एंड यू हैव टू सबमिट योर रेज्यूमे एंड बाकी एचआर जो आपको बोलेंगे करने के लिए वैसे वैसे आप करेंगे. आपके इंटरव्यूज राउंड्स होंगे, उसके बाद आपकी एयरलाइंस जो है वो अपने ऑफिशियल मेल आईडी से आपको ईमेल करेगी. सो अगर आपको कोई भी रैंडम ईमेल या मैसेज आता है कि आप ग्राउंड स्टाफ की पोजीशन के लिए सिलेक्ट हो गए हैं, try to ignore that. And also please do not pay any money to somebody who is promising you a job. Okay, so I hope that I could help a little and tell you that what is fake and what is real. So guys, please be aware of these scams and don't be a part of it. Okay, bye bye.